अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? अच्छा दोस्तों, वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग। यार कल आपने देखा था हमारे पास बिल्लियाँ आई थी 2 और अब वो जा भी चुकी हैं, लेकिन इंशाल्लाह मेरा ये आप सबसे वादा है, आपने उनको पसंद करा बिल्लियों को तो इंशाल्लाह उन कैट्स को मैं आपको दिखाता रहूँगा। बल्कि एक तो समझ लें रहती ही मेरे पास है, जो ब्लैक वाली थी। वाइट वाली हाँ मेरे घर से थोड़ा सा दूर है, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको भी जब आप लोग बोलेंगे मैं यहाँ मंगा लिया करूँगा और हम उसके साथ खेलेंगे, एंजॉय करेंगे बहुत सारा। फ़िलहाल यार अपने बर्ड्स को देखता हूँ और अभी दोपहर हो चुकी है, सुबह मैं देता हूँ अपने बर्ड्स को ना सारा दाना वगैरह। आजकल आपको पता है अल्हम्दुलिल्लाह सुबह सुबह आपका भाई दे रहा है दाना वगैरह, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये चेक करें सारे। इनको पहले पिजन्स को देता हूँ, फिर चलते हैं अपने कहाँ पर, बिग केज के अंदर। हाँ तो मैंने रख दिया था, अभी मैं पानी लेके जा रहा हूँ। ये चेक करें, ये नीचे बैठा हुआ, अब ये भागेगा। नहीं नीचे आया नहीं, व्हाट इज़ दिस यार, ये क्या चिल्लाना है? सारे के सारे ऊपर बैठे हो यार, बेइज्जती करा दी यार तुमने तो मेरी। है फटाफट से रखते हैं यार। जी क्या हाल है भाई, खैरियत से हैं आप? कैसी तबीयत है? क्या बात है, बड़ा सन्नाटा सन्नाटा फील हो रहा है भाई। हाँ हाँ ऐसी यार, थोड़ा शुगल वुगल लगाओ यार, इतने ज़्यादा हो आप लोग फिर भी ऐसा सन्नाटा। मुझे लगता है आप लोगों को भूख लग रही है, तो बस अभी फटाफट से मैं आपको क्या देता हूँ, खाने को देता हूँ। और ये अल्हम्दुलिल्लाह यार चेक करें, फिंचेस भी देख लें आप, हाथ यार ये चेक करें, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सही है। ये इसके ढक्कन पे क्या है, वाइट वाइट, अच्छा ख़राब मट्टी है। तो यार बाकी फिंचेस भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सही है। आगे आप तो बाहर आ जाएं अंकल, मिस्टर कॉकटेल। आपके ऊपर सब बहुत लोग बोल रहे हैं यार कि कॉकटेल बेचारा अकेला है, तो इंशाल्लाह ताला आपके साथ भी पेयर बनाते हैं, आपका टेंशन नहीं लो। हाँ क्या क्या हुआ? ये भाई इधर तो देख ले यार। जब से मैंने इसको इधर रखा है ना, कहाँ पर, इस जगह पर बिग केज के सामने ना, तो ये अंदर वाले सारे बर्ड्स को देखते रहता है और इसने मेरे ऊपर तवज्जो देना बिल्कुल ख़त्म कर दिया। और जब इसके साथ मतलब एक और तोता आ जाएगा तो फिर तो ये शायद मुझे पहचानेगा भी नहीं भाई। है भाई, ऐसा करोगे अब तुम ऐसा करोगे? ठीक है भाई, मर्ज़ी है, सही मर्ज़ी है आपकी, जो आपको अच्छा लगे, जैसा आपको अच्छा लगे। ये चेक करो भाई, दोस्ती हो गई कॉकटेल की। अब ये आवाज़ें दे रहा है। हाँ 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 बोल बोल बोल। अभी ऑफ कैमरा तो बड़ी बातें कर रहा था, ऑन कैमरा नहीं कर रहा। मर्ज़ी है भाई, मर्ज़ी है। हाँ हाँ बाकी यार फिंचेस भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश हैं, सबका दाना पानी चेंज करना है बस। और डव भी बिल्कुल ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। ये चेक करें माशाल्लाह, डव सामने बैठी हुई, तो खड़ी हुई है बल्कि। चल भाई तो माशाल्लाह। बाकी यार ये फिंचेस सबका हो गया दाना पानी, सिर्फ फिंचेस का रहता है, पानी तो इनका भी हो गया, दाना रहता है। मेरी प्यारी प्यारी फिंचेस का। कहाँ घुसी हुई हो भाई कोने में यार, सही तरह आओ ना कैमरे के अंदर यार, ऐसा नहीं करो। शाबाश शाबाश शाबाश। तो बस फटाफट से इनकी कंगनी भी चेंज कर देता हूँ यार मैं जल्दी। ये चेक करो माशाल्लाह, कॉकटेल भी शुरू हो गया है, बिल्कुल आसरा ही नहीं कर रहा, सब्र ही नहीं कर रहा यार ये तो बिल्कुल माशाल्लाह। यहाँ पर माशाल्लाह एक तो आ गया है, बाकी मुझसे भी डर रहे, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी आ जाएंगे जल्दी। डरे बगैर, डर निकालो अपना यार, आओ ना नीचे, खाओ बैठो। ये देखो माशाल्लाह, ये भी खतो खा रहा है। इसको मैं क्या कोई बिल्ली हूँ के पकड़ रहा हूँ? आ जाए आप लोग भी, आ जाए, आ जाए, शर्माए नहीं, शर्माए नहीं, अपना ही घर समझे, आ जाए, अपना ही घर समझे। अबे बेवकूफ़, जब तक आप शर्माओगे डरोगे ये सारा माल खा जाएगा, सारे बीज खा जाएगा ये। आ जाओ अक्लमंदी का मुजाहरा करते हुए। यार ये माशाल्लाह कितना ज़्यादा जूम हो गया, हाँ कितना ही प्यारा लग रहा है माशाल्लाह माशाल्लाह। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, सारा माल छट जाएगा छट जाएगा, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, शाबाश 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 शाबाश। ये माशाल्लाह से आना शुरू हो रहे हैं ऐसा ऐसा, तो वही देखें, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। तो मुझे उम्मीद है इनका डर ऐसे ही ऐसा ऐसा निकल जाएगा और ये आ जाएंगे मेरे सामने सारे के सारे। तो वैसा ऐसा ऐसा आना शुरू हो रहे हैं, डर निकल रहा है, क्योंकि इनको लगा इनके दोस्त को मैंने कुछ नहीं करा तो इनको भी कुछ नहीं करूँगा, इसलिए इनकी हिम्मत थोड़ी ज़रा ज़्यादा हो रही है। ऐसा ऐसा करके देखें माशाल्लाह आना शुरू हो रहे हैं नीचे सारे खाने के लिए। और बाकी कहाँ गए? हाँ आप लोग भी आ जाओ यार सारे के सारे। तो बहुत एक अच्छा मंजर है यार, बहुत मज़ा आ रहा है आज, बहुत मज़ा आया। पहली दफ़ा मेरे सामने सारे बर्ड्स ऐसे ऐसे करके नीचे आए। सारे तो खैर अभी भी नहीं आए थे, काफ़ी देर तक मैं बैठा रहा, तो सारे प्रॉपर तरीके से तो अभी ऐसा आएंगे, ज़ाहिर टाइम लगेगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो भी आए मज़ा आ गया। थैंक यू भाई,
मैं आप सब बर्ड्स का एक दफ़ा फिर से बहुत मशहूर हूँ, ममनून हूँ तहे दिल से कि आपने आकर मुझसे दोस्ती करने की कोशिश करी। खैर यार ये बहुत मज़ा आया। बहरहाल इंशाल्लाह ताला उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक लाजमी कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब का बटन दबा के बेल आइकन का बटन ऑन कर लीजिएगा। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, मिलेंगे आपसे एक अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।